वेलकम टू कैंडीज किचन। इजी एंड टेस्टी उत्तपम के लिए सबसे पहले हमें चाहिए 1 कप सूजी एंड 1 कप कर्ड, 1 टेबलस्पून सॉल्ट एंड 1 टेबलस्पून मिक्स मसाला, और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर थोड़ा पतला चाहिए तो आप इसमें थोड़ा पानी भी ऐड कर सकते हैं और इसे 10 to 15 मिनट्स ढक के रख देना है। फिर बैटर में आप अपने मन चाहे वेजीज ऐड कर सकते हैं, जैसे कि एज यूजुअल हमारे घर में जो अवेलेबल हो, और वेजीज अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पैन गरम होते ही हम उसमें ऑयल डाल देंगे और बैटर को इस तरह से फैला देंगे और दोनों साइड अच्छे से फ्राई कर लेंगे और बस उत्तपम बन के तैयार। और चटनी के साथ इसे गरम गरम सर्व कर दीजिए।